विंडो एसी में गैस की लीकेज चेक करते हुए साफ पानी का झाग बना के चेक करते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि जहाँ लीकेज होता है वहाँ छोटे छोटे बबल्स बनना शुरू हो जाते हैं। तो हमें यहाँ से ये पता चलता है कि दोस्त कि हमारी जो एसी की गैस लीकेज हो रही है, हमारी जहाँ जहाँ से बबल बन रहा है वहीं से लीकेज है। तो बिना किसी बात को सोचे हुए चलते हम इसके प्रेशर को उड़ाते हैं, उसके बाद टाँका मार के फिर वैक्यूम करते हैं। विंडो एसी की गैस की लीकेज चेक करते हुए